दोस्तों स्वागत है आपका नमस्ते इंडिया चैनल में। फिर आपके लिए उपस्थित है हम ब्रेकिंग अलर्ट न्यूज के साथ दिन भर की 10 बड़ी खबर लेकर, जो कि आप अपनी दौड़ भाग भरी जिंदगी में इनसे अवगत नहीं हो पाते और जिनको जानकर आपको अवश्य ही ज्ञान मिलेगा और अच्छी जानकारी प्राप्त होगी, साथ ही आपका मनोरंजन होगा। चलिए बिना देर शुरू करते हैं आपका अपना शो टॉप 10 न्यूज टुडे, यानी कि आज दिन भर की 10 बड़ी खबर है। शुरुआत करें दोस्तों बड़ी खबर से। दोस्तों पहली बड़ी खबर निकल कर आ रही है, राजस्थान के बाद यूपी हरियाणा सहित कई राज्यों में पहुंचा तूफान। एनसीआर में आंधी की दस्तक। दोस्तों पश्चिम विक्षोभ के कारण चल रहा तूफान राजस्थान में कई जिलों में पहुंच गया है और राजस्थान के बीकानेर, सीकर और झुंझुनू में धूल भरी आंधी चली। रिपोर्ट्स के मुताबिक धूल भरी आंधी सोमवार शाम चंडीगढ़, पंजाब और हरियाणा के कुछ हिस्सों तक भी पहुंची। वहीं उत्तर प्रदेश, मथुरा, आगरा, कासगंज, गाजियाबाद, नोएडा में तूफान ने दस्तक दे दी है। बताया जा रहा है कि रात भर में यह तूफान कई जिलों में पहुंच जाएगा। इसको ध्यान में रखते हुए राज्य में कई जिलों में स्कूल को बंद करने का आदेश दिया गया है। इन राज्यों के कुछ हिस्सों को विद्युत आपूर्ति बाधित होने की खबर भी मिल रही है। एनसीआर में आधी रात को आंधी की दस्तक। दोस्तों धूल भरी आंधी सोमवार देर रात दिल्ली एनसीआर तक पहुंच गई है। तेज हवाओं के साथ कई इलाकों में बारिश हुई। इसके चलते कई क्षेत्र में अंधेरा छा गया और धूल के गुब्बारे छा गए थे। रात करीब 11 बजे गुरुग्राम की तरफ से आई इस आंधी की रफ्तार 70 किलोमीटर प्रति घंटे बताई जा रही है। आंधी इतनी तेज थी कि कई घरों में शीशे टूट गए और सड़क पर यातायात थम सा गया है। इसके साथ ही पूरे गुरुग्राम की बिजली गुल हो गई है। मौसम विभाग ने इस तूफान की बजाय पश्चिमी विक्षोभ का असर बताया है, जो चंडीगढ़, पंजाब और हरियाणा से होते हुए दिल्ली एनसीआर तक पहुंचा। साथ ही मौसम विभाग ने मध्य प्रदेश और राजस्थान और उत्तर प्रदेश इनको अलर्ट जारी कर दिए हैं और साथ ही यह आशंका जताई है कि भारत में यानी कि आधा भारत तूफान की चपेट में है और कहीं भी तूफान आ सकता है, सभी सचेत रहे। दोस्तों दूसरी बड़ी खबर निकल कर आ रही है, 500 रुपए के नोटों की छपाई हुई तेज। जानिए अब क्यों नहीं छपेंगे 2000 रुपए के नोट। दोस्तों देश के अधिकांश हिस्सों के एटीएम में हाल ही में पेश आई नकदी किल्लत को देखते हुए सभी प्रिंटिंग प्रेस में 500 रुपए के नोटों की छपाई प्रक्रिया को तेज कर दिया गया है। तेज मांग को देखते हुए अब हर रोज करीब 3000 करोड़ रुपए के नोटों की छपाई की जा रही है। यह जानकारी आर्थिक मामलों के सचिव सुभाष चंद्र गर्ग ने दी है। मौजूद समय में सर्कुलेशन में करीब 7 लाख करोड़ रुपए के 2000 रुपए के नोट हैं, जो कि पर्याप्त मात्रा से ज्यादा है। इसलिए 2000 रुपए के और नए नोट जारी नहीं किए जा रहे हैं। लोग लेन देन में 500, 200 और 100 के रुपए के नोट इस्तेमाल करते हैं, वे 2000 के नोटों का इस्तेमाल करने में सहज नहीं होते। 500 रुपए के नोटों की आपूर्ति पर्याप्त मात्रा में नहीं की गई है। हमने छपाई की रफ्तार बढ़ाते हुए एक दिन में 2500 से 3000 करोड़ रुपए के मूल्य के 500 के नोट छापे हैं। यह मांग कहीं ज़्यादा है और साथ ही से कैश की आपूर्ति की। दोस्तों कहीं ना कहीं यानी हम मान सकते हैं कि हमारी कैश की किल्लत थोड़े दिन में खत्म होने वाली है। अब बात करते हैं दोस्तों तीसरी बड़ी खबर की। सीजीआई के खिलाफ महाभियोग पर कांग्रेस को सुप्रीम कोर्ट का झटका, वापस लेनी पड़ेगी याचिका। दोस्तों चीफ जस्टिस दीपक मिश्रा के खिलाफ महाभियोग के प्रस्ताव को राज्यसभा सभापति द्वारा खारिज करने को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देने वाले याचिका कांग्रेस ने वापस ले ली है। इसके बाद 5 जजों के संवैधानिक पीठ ने इसे खारिज घोषित कर दिया है। यानी कि हम कह सकते हैं कि कांग्रेस की इस महाभियोग में हार हुई है और यह एक बहुत बड़ा फैसला है। बात करते हैं दोस्तों चौथी बड़ी खबर की। चौथी बड़ी खबर निकल कर आ रही है दोस्तों, व्हाट्सएप बग, रहें सावधान, ये मैसेज आपके स्मार्टफोन को कर सकते हैं क्रैश। दोस्तों व्हाट्सएप में एक बार फिर से मैसेज फैल रहा है जिससे आप क्रैश हो रहे हैं। इस समय व्हाट्सएप पर कुछ ऐसे मैसेज चल रहे हैं जो एंड्रॉइड और iOS दोनों के यूजर्स को प्रभावित कर रहे हैं। कुछ मामलों में तो ये मैसेज यूजर्स को स्मार्टफोन से रिस्टार्ट करने पर भी मजबूर कर देते हैं। कैसे हैं ये मैसेज? एंड्रॉइड और iOS दोनों ही यूजर्स के लिए ऐसे मैसेज आ रहे हैं जिससे छुपे हुए स्पेशल कैरेक्टर है। इसमें कैरेक्टर की प्रक्रिया बदल जाती है और ऐसे कुछ इनविजिबल सिंबल व्हाट्सएप को फ्रीज कर सकते हैं। क्या है मैसेज? दोस्तों व्हाट्सएप में हाल ही में एक अन्य मैसेज भी फॉरवर्ड किया जा रहा है। इससे कुछ सेकंड के लिए व्हाट्सएप हैंग हो जाता है। मैसेज में लिखा होता है अगर आप ब्लैक पॉइंट को टच करेंगे तो आपका व्हाट्सएप हैंग हो जाएगा। इस मैसेज में ब्लैक आइकन आता है, इन पर क्लिक करने से ऐप फ्रीज हो जाता है। कहा जा रहा है कि यह मैसेज थ्रेड ऐप को टेक्स्ट और ब्लैक डॉट के बीच के स्पेस के कारण क्रैश कर रहा है। इस मैसेज में HTML में कन्वर्ट करने से पता चलता है कि टेक्स्ट में राइट टू लेफ्ट मार्क है। यह इविजिबली फॉर्मेटिंग होती है। इससे लेफ्ट टू राइट और राइट टू लेफ्ट के बीच में अंतर पता लग जाता है। कहा जा रहा है कि गलत फॉर्मेटिंग कैरेक्टर का इस्तेमाल करने के कारण यह क्रैश हो रहा है।
नहीं है कोई वायरस। दोस्तों जहां ये मैसेज व्हाट्सएप पे क्रैश कर रहे हैं वहीं इस प्रैंक में कुछ वायरस जैसा नहीं है, लेकिन फिर भी हम आपको यही राय देंगे कि ऐसे किसी मैसेज पर क्लिक ना करें, खासकर जब ये मैसेज किसी अनजान नंबर से आपके पास आ रहे हैं। सिर्फ व्हाट्सएप ही नहीं बल्कि अन्य कई मैसेज ऐप्स पर इस तरह के बग मैसेज आ रहे हैं। इससे पहले ISO में तेलुगु कैरेक्टर के कारण आई मैसेज क्रैश की परेशानी आई थी। तो आप भी अगर आपका मैसेज आता है तो उसे टच ना करें, नहीं तो आपके फ़ोन को नुकसान पहुंच सकता है। अब बात करते हैं दोस्तों पांचवी बड़ी खबर की। CBSE बोर्ड 2018 यानी किस दिन आएगा 10वीं और 12वीं का नतीजे। दोस्तों CBSE बोर्ड की 10वीं और 12वीं की कक्षा के रिजल्ट का इंतजार छात्र छात्राएं बेसब्री से कर रहे हैं। रिजल्ट मई महीने के आखिरी हफ्ते में जारी किए जा सकते हैं। सूत्रों के अनुसार 12वीं का रिजल्ट 28 मई को और 10वीं का रिजल्ट 30 मई को जारी किया जा सकता है। फिलहाल अभी बोर्ड की तरफ से आधिकारिक तौर पर कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है। छात्र CBSE की वेबसाइट cbse.nice.in और cbseresult.nice.in पर जाकर रिजल्ट देख सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों छठी बड़ी खबर की। नई कार लोन स्कीम 0 चार्ज समेत मिल रहे हैं फायदे। दोस्तों ये आम आदमी के लिए बड़ी खबर निकल कर आ रही है। दोस्तों आप अपने सपनों की कार खरीदना चाहते हैं तो भारतीय स्टेट बैंक आपको इसमें सपनों को पूरा करने में मदद करेगा। SBI ने एक नई कार लोन स्कीम शुरू की है। इसके तहत आपको कोई खास फीचर्स दिए जा रहे हैं। इस स्कीम के तहत SBI आपको कम ब्याज पर लोन देने के साथ ही कई सुविधाएं दे रहा है। इसमें 0 फ्लोर फार चार्ज और कम कागजी कार्रवाई और लंबी अवधि के लिए लोन दी जाने की सुविधा शामिल है। SBI की तरफ से अपने ट्वीट हैंडल पर दी गई जानकारी के मुताबिक बैंक ऑन रोड प्राइस पर 90% लोन आपको देगा। इसके साथ ही लोन भुगतान के लिए आपको 84 महीनों का समय भी दिया जाएगा। यह लोन स्कीम मल्टी यूटिलिटी व्हीकल MUV और स्पोर्ट यूटिलिटी व्हीकल SUV के खरीदने वालों के लिए लाई गई है। यह स्कीम 21 से 65 वर्ष की आयु वाले लोगों के लिए है। लोन सिर्फ वही लोग ले सकते हैं जो राज्य केंद्र सरकार के कर्मचारी हो और सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी या निजी क्षेत्र में किसी प्रतिष्ठित कंपनी में काम कर रहे हो। निजी कंपनियों में काम करने वाले शख्स की कुल नेट इनकम 2.5 लाख रुपए कम से कम होनी चाहिए। इसके अलावा वो प्रोफेशनल्स, कारोबारी, पार्टनरशिप फर्म या लोन ले सकते हैं जिनकी ग्रॉस इनकम और नेट ऑफिस 4 लाख सालाना से ज़्यादा हो। कृषि में लगे व्यक्ति भी इस स्कीम का लाभ ले सकते हैं, हालांकि इनकी सालाना नेट इनकम 4 लाख रुपए से कम नहीं होना चाहिए। SBI ने कहा है कि यदि आवेदक की वार्षिक आय 10 लाख या इससे ज़्यादा है तो SBI वाहन के ऑन रोड मूल्य पर 90% लोन देगा। दोस्तों यह बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है। यदि आप भी अपने कार लाने का सोच रहे थे और आपकी सालाना आय 4 लाख से अधिक है तो आप जाकर SBI ऑफिस संपर्क कर सकते हैं। बात करते हैं 7वीं बड़ी खबर की। जिन्ना तस्वीर विवाद, AMU में लगे आज़ादी के नारे, वीडियो हुई वायरल। दोस्तों AMU में जिन्ना की तस्वीर पर विवाद के बीच सोशल मीडिया में एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें आज़ादी के नारे लगाते छात्र दिख रहे हैं। सोशल मीडिया पर दावा किया जा रहा है कि ये वीडियो AMU का है और प्रदर्शनकारी छात्र ने विरोध नारेबाजी की है। दोस्तों ये वीडियो बीते शुक्रवार को बताया जा रहा है। वीडियो देखने से ये तो साफ है कि ये वीडियो AMU के बाब-ए-सैयद गेट का है। वीडियो में छात्र आज़ादी के नारे लगा रहे हैं। हालांकि पुलिस के अधिकारी को बताया कि वीडियो में जांच की जा रही है और इसके बाद ही कुछ कहा जाएगा। जिन्ना प्रकरण, अलीगढ़ में तनाव बरकरार है। AMU छात्र का संघ का पक्ष आप जानते हैं और छात्रों का क्या पक्ष है इस मामले में। ABP न्यूज ने इस बारे में AMU छात्र संघ के उपाध्यक्ष सज्जाद सुबान से बात की, जिन्होंने ये वीडियो देखने के बाद कहा कि प्रदर्शन के दौरान भारत से नहीं बल्कि RSS से आज़ादी के नारे लगाए गए थे। उन्होंने कहा हम भारत से आज़ादी के नारे क्यों लगाएंगे, RSS से आज़ादी का नारा लगाएंगे। जिन्ना के तस्वीर के मामले में उन्होंने कहा कि वे 1938 से लगी है, हेरिटेज है, उसे देखकर आज़ादी से पहले के बड़े भारत की कहलाती है और ये उम्मीद की जाती है कि एक दिन पाकिस्तान दोबारा भारत में आएगा। दोस्तों हकीकत सबको पता है कि क्या हकीकत है कश्मीर की, क्या हकीकत है पाकिस्तानियों की, ये हम सब जानते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों 8वीं बड़ी खबर की। आम चुनाव 2019 के बीच में बोले राहुल गांधी, कांग्रेस को बहुमत मिला तो मैं बनूंगा प्रधानमंत्री। दोस्तों कर्नाटक विधानसभा चुनाव में व्यस्त कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने 2019 को लोकसभा चुनाव को लेकर बड़ा बयान जारी किया है। बेंगलुरु में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मीडिया से बातचीत करते हुए राहुल गांधी ने कहा कि अगर 2019 में लोकसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी का बहुमत मिलता है तो वह प्रधानमंत्री बनेंगे। बता दें कि राहुल गांधी कर्नाटक में सत्ता बरकरार रखने के लिए अपनी पूरी ताकत झोंक रहे हैं। अब बात करते हैं दोस्तों 9वीं बड़ी खबर की। 7th पे कमीशन, सेंट्रल गवर्नमेंट इसलिए बढ़ा सकता है केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी। दोस्तों केंद्र सरकार के कर्मचारियों की सैलरी को 7वें वेतन आयोग के मुताबिक बढ़ा दिया गया है। अब केंद्र कर्मचारियों को इस बात का इंतजार है कि 7वें वेतन आयोग की सिफारिशों के अलावा उनकी सैलरी को और कब बढ़ाया जाएगा।
दोस्तों केंद्रीय कर्मचारियों की मांग है कि उनकी सैलरी को 7वें वेतन आयोग की सिफारिशों से ज़्यादा बढ़ाया जाए। वह चाहते हैं कि फिटमेंट फैक्टर को 2.57 गुना बनाने के बजाय 3.68 गुना बढ़ाया जाए। कर्मचारियों का कहना है कि बढ़ती महंगाई के चलते इतने कम रुपए में खर्च चलाना मुश्किल है। हालांकि सरकार की तरफ से सैलरी बढ़ाने के संकेत अभी नहीं मिल पा रहे हैं, फिर भी संभावना जताई जा रही है कि केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी बढ़ा दी जाएगी। अब बात करते हैं 10वीं व अंतिम बड़ी खबर की। SSC CGL का नोटिफिकेशन जारी, जाने कैसे करें अप्लाई। दोस्तों कर्मचारी चयन आयोग SSC ने संयुक्त स्नातक परीक्षा 2018 कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल का आधिकारिक नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। हालांकि अभी तक आयोग ने पदों की संख्या जानकारी नहीं दी है। इस परीक्षा में आवेदन करने के इच्छुक और योग्य उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट ssc.nice.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों यह थी आज की टॉप 10 न्यूज़, 10 बड़ी खबर जो कि हम अलग क्षेत्र से आपको लेकर आए थे। आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा हमें अवश्य बताएं, और आप हमारे डिस्क्रिप्शन में जाकर भी इन खबरों को पढ़ सकते हैं। साथ ही यदि आपको इस खबर के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो हमें बताएं कमेंट बॉक्स में, हम पहुँच जानकारी देंगे। साथ ही इस वीडियो में इतना ही, फिर उपस्थित होंगे जानकारी के साथ। तब तक के दोस्तों खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। नमस्ते इंडिया।